छोड़ी कर कसम खाए दे थो हमरे माने यहाँ पूरा बहुत अच्छा जगह है। नदी झरिया है जो मस्त मस्त जाती और इतना एंजॉय करवा हमें तो यहाँ से भागे कर नामे नहीं लगा बट जैक मना है पर बट जैक में तो नहाए दे मोले खला जैसे यहाँ देख पार झरिया में मस्त गाढ़ा धीरे धीरे गाढ़ा है रेल बालू मन है मस्त मिहिन मिहिन बालू है तो हर में रगड़ा हुई के मोर लेके गोरा हुई पारबा और टकला भी हुई पारबा इकर से रगड़ा होगा होले इतना मस्त सीन है जितना बटे बटे वीडियो में बटे भी फोटो हो है अपन इच्छा से ई बटे अपन मन होगा है एक से माने अपन इच्छा से कोनो बटे पूछो माने ई बटे भी होगा ठीक है ऊ बटे भी होगा ठीक है मो तो बगरा ये दी बात होता है कि ई बटे ने पहाड़ को बटे है और पानी भी बटे गिरा दिखाने मजा पर का करबो एकला हो गर्लफ्रेंड रास्ता खोजन गर्लफ्रेंड से या तो एकला हो का करबो टकला कर कसम खाए दे थबे चैनल के सब्सक्राइब करबा बेस लगी होले और अच्छा लगी काटे को अच्छा लगी होले लाइक करबा और बागरा अच्छा लगी नहीं मोर मुड़ी के संग हमको तुसन चमकाए देबा और चैनल के सब्सक्राइब कर देबा ना भूलबा नहीं और कमेंट जरूर करबा कैसन रहे जगह को कैसे पूरा मैं बताऊं बेस में इन एक तो क्वेश्चन जो बताए पे ना एक जन खाली बताए दाएं लेगा मैं मगर दाएं लेगा मना हाँ नो इन एक तो क्वेश्चन जो ना वाला एडिंग नंबर दाएं लेगा मैं पे आंसर देना दाएं लेगा मैं की होकी होई की सब रेडी को रेडी लगा कैमरा पूरा ढुडू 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 में तना कौन बने करोड़पति ढुडू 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 रावती जो जुगिन को मैं पूछबो एक क्वेश्चन न खेड़िया बुंग गामिंग हो जे खेड़िया बुंग जुगिन अभी दाएं लेगा में पे कितना कंपटीशन सिस्टमेटिक रेडी काट को पूरा तार से गोते गाम ना काट आठ मटेर चपल लो बाटे आजा भाई वो गाम को इनी सवाल कर रहे थे